ये बात आप जरूर सुने होंगे कि जिस वक्त आप छींक रहे हो उस वक्त आप अपनी आंखें नहीं खोले रख सकते, बट दिस इज नॉट ट्रू। आप खोले रख सकते हो मगर आपकी आंखों पे बहुत ज़्यादा जोर पड़ेगा। और क्या आप ये जानते हो कि जिस वक्त आप छींक रहे हो उस वक्त आपके दोनों नॉस्ट्रिल से जो हवा निकलती है उसकी वेलोसिटी 150 किलोमीटर पर आवर होती है। तो एक क्वेश्चन और उठता है कि हमें छींक आती क्यों है? तो हमें छींक इसलिए आती है क्योंकि उस वक्त हमारे बॉडी में कोई वायरस या फिर बैक्टीरिया ट्राई कर रहा होता है उसके अंदर जाने के लिए, मगर छींक के द्वारा वो वायरस और बैक्टीरिया को हम अपने शरीर से बाहर निकाल सकते हैं। तो कैसा लगा ये फैक्ट? प्लीज टेल मी इन द कमेंट बॉक्स, शेयर एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब।